नमस्ते दोस्तों, मॉम्स रसोई में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं रवा कटलेट। अब इसे बनाना शुरू करते हैं। गैस ऑन करके कढ़ाई रखते हैं। अब इसमें 2 चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम होने तक वेट करते हैं। तेल गरम हो गया है, अब डालेंगे पचफोरन। अब इसमें कटी हुई मिर्च डालेंगे, थोड़े टाइम तक भून लेंगे। थोड़ी देर भूनने के बाद इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसे ब्राउन होने तक भूनूंगी। ये ब्राउन हो गया है। अब इसमें उबला हुआ आलू डालेंगे। अब 2 मिनट तक आलू को भून लेंगे। आलू को 2 मिनट भूनने के बाद हम डालेंगे 1 चम्मच जीरा पाउडर, 1 चम्मच गरम मसाला पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब इसको डाल के मिला लेंगे अच्छे से। दो मिनट भूनने के बाद अब हम इसमें रोस्ट किया हुआ शिंगदाना पाउडर डालेंगे। अब इसमें ड्राई फ्रूट डालेंगे। ड्राई फ्रूट डालने के बाद आलू को अच्छे से मैश कर लूँगे। आलू को मैश करने के बाद अब हम डालेंगे इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, इसके बाद हम नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब कटलेट बनाने के लिए आलू का पेस्ट तैयार हो गया है। अब इसे प्लेट में निकाल के धनिया से गार्निश कर देंगे। अब गैस पर कढ़ाई रख के गैस ऑन कर लेंगे। अब इसमें तेल डालेंगे। तेल गरम होने तक इंतज़ार करेंगे। जब तक तेल गरम हो रहा है, आलू के पेस्ट को कटलेट का शेप दे रहे हूँ।
थोड़ा सा रवा, थोड़ा सा चावल का आटा। पहले हम रवा में कोट करेंगे, फिर चावल के आटा में कोट करेंगे, फिर उसके बाद फ्राई करेंगे। इस प्रकार कोट करके सारे कटलेट को हल्का ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। अब एक कटलेट बन के तैयार हो गया है। सारे कटलेट को प्लेट में निकाल लेंगे। कौन-सी कटलेट धनिए की चटनी के साथ या टमाटर केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।